भारी बारिश के कारण हुए भूस्खलन से गौरीकुंड के पास का मार्ग अवरुद्ध हो जाने के बाद केदारनाथ यात्रा स्थगित कर दी गई। वहीं मुनकटिया के पास केदारनाथ राजमार्ग पर मलबा और चट्टानें गिरने से यातायात बाधित हो गया। गौरीकुंड द्वार से लगभग 200 मीटर आगे एक भीषण भूस्खलन हुआ, जिससे भारी मात्रा में मलबा और चट्टानें मार्ग पर गिर गईं और तीर्थयात्रा मार्ग पूरी तरह से अवरुद्ध हो गया। घटना के बाद प्रशासन ने एहतियात के तौर पर तुरंत तीर्थयात्रा स्थगित कर दी और फंसे हुए तीर्थयात्रियों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया।